सर्दी का मौसम शुरू होते ही सबसे पहले दिमाग में आते हैं पराठे। तो चलिए आज बनाते हैं गोभी के पराठे। साथ ही साथ उसमें डालेंगे हरी प्याज। हरी प्याज के पत्ते वाला पोर्शन लिया है। गोभी को कद्दूकस कर लेंगे। हरी प्याज को बारीक बारीक काट लेंगे। फिर उसके साथ डालेंगे नॉर्मल वाली यानी लाल प्याज जो होती है, हरा धनिया, हरी मिर्च। साथ ही साथ डालेंगे सूखे मसाले जो कि है नमक, मिर्च, चाट मसाला, गरम मसाला और हींग। इसको अच्छे से मिला लेंगे। आटा गूंद लेंगे जैसे नॉर्मली गूंदते हैं। लोई बेलेंगे। लोई को बेलने के बाद उसमें स्टफिंग को फिल करेंगे। फिर हल्के हाथों से बेल लेंगे। बेलने के बाद में जिस भी घी या तेल में आप पराठे बनाते हैं उसमें पराठे बना लेंगे। अच्छे से सेकना है दोनों तरफ से। इसीलिए गोभी को मिक्सी में पीसना नहीं है, कद्दूकस करके डालना है, क्योंकि पराठे के अंदर ये गोभी बहुत ही क्रंची लगती है।